files that it has been damaged with configure incorrect startup repair can स्टार्ट विंडो नॉर्मली करके करेगा तो आएगा ना? हाँ? नहीं आएगा वो जब तक स्टार्टअप रिपेयर 2-3 बार नहीं होगा तब तक नहीं आएगा। अभी स्टार्ट विंडो नॉर्मली करते हैं अपन। स्टार्ट विंडो नॉर्मल ये निकालने में वाला तो प्रिंटर का केबल चेंज करेंगे है अपने पास? अभी क्या रिपोर्ट मारा वापस? शटडाउन मारा। मुझे क्या चाहिए वैसे आपका ईमेल आईडी बोलेंगे। हाँ आप ईमेल आईडी हाँ आपका ईमेल आईडी बोलिए ना। एक ने तो शत्रु से है ना एक बार उसका ड्राइवर चेक करवा दिया उसको मालूम रहेगा कौन सा ड्राइवर है। देखो